एक छोटे से गांव में रामू किसान रहता था। उसके अकेलेपन का साथी था उसका प्यारा कुत्ता शेरू। सुबह खेत में हल चलाते समय शेरू मिट्टी में खेलता और शाम को घर लौटते वक्त रास्ते में रामू का बोझ हल्का करने के लिए उसकी टोकरियां खींचने में मदद करता। गांव वाले अक्सर कहते, रामू और शेरू की जोड़ी तो भाई भाई जैसी है। लेकिन एक रात अचानक खेत में बहुत सारे चोर घुस आए और फसल चुराने लगे। रामू अकेला था, डर भी रहा था, पर तभी शेरू कूद पड़ा। उसने पूरे जोर से भौंककर चोरों के झुंड को भागने पर मजबूर कर दिया। रामू की जान भी बची और उसकी मेहनत की फसल भी। उस दिन रामू की आंखों में आंसू थे। उसने शेरू को गले से लगा लिया। किसान और शेरू की दोस्ती के लिए एक लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।